कई पेशेंट आते हैं जहां हाथ लगाए वहां हाथ लगाने के बाद डकारें शुरू हो जाती है। इसको साइकोजेनिक बेल्चिंग कहते हैं। इसका ताल्लुक हमारी एसिडिटी से कुछ भी नहीं है। ये इंडिकेट करता है कि हम कहीं ना कहीं लाइफ में किसी चीज़ का टेंशन ले रहे हैं, जिसकी वजह से ये डकारें हमको आती हैं। हम देखेंगे कि इसको डील करने के लिए पेशेंट के बारे में समझा जाए कि ये कब से शुरू हुआ, क्यों शुरू हुआ। जब हम इसको इवेलुएट करेंगे तो इसकी बीमारी की वजह हमको मिल सकती है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक अच्छी हिस्ट्री लेकर उस जो प्रॉब्लम, अंडरलाइंग प्रॉब्लम है, जो जिस वजह से ये प्रॉब्लम शुरू हुआ डकारों का, उसका ट्रीटमेंट कर लेंगे तो इलाज हो जाएगा। आजकल नौजवानों से लेकर बूढ़े अफराद तक इस बीमारी में मुब्तला हैं और एसिडिटी की गोलियां खा कर अपनी किडनी को डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं। ये समझना हमारे लिए ज़रूरी है। और एसिडिटी की 1000 गोलियां खाएंगे तब भी उसका इलाज होने वाला नहीं है।